Searching for relevant information on healthcare? Watch experienced medical professionals talk on common healthcare topics. Stay informed, stay healthy. Stay tuned to MediCircle. MediCircle में हम अपने दर्शकों के लिए सभी ट्रेंडिंग स्वास्थ्य संबंधी विषयों को लाने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। एक स्वस्थ रोग मुक्त जीवन जीने के लिए आपको अवेयर करना और इसके लिए जरूरी न्यूज और व्यूज को आपके अटेंशन में लाना हमारा प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है। इस संबंध में हमारी मदद करने के लिए हम देश भर के प्रतिष्ठित और विशेषज्ञ टॉप के डॉक्टर्स के साथ जुड़ते हैं। डॉक्टर स्पीक में आज हम बात करने जा रहे हैं एड्स की समस्या और इससे निपटने में आपकी मदद करने के तरीकों के बारे में। हेलो नमस्कार, मैं हूं अपराजिता मेहरा और आप देख रहे हैं मेरी सर्कल। टुडे ऑन आवर एड्स अवेयरनेस सीरीज वी हैव डॉक्टर अजय कुमार विद अस। डॉक्टर अजय कुमार इज वर्किंग एज अ जनरल फिजिशियन फॉर द पास्ट 17 इयर्स। ही हैज कार्व्ड द निश ऑफ हिज ओन इन एंड अराउंड नारायणगुड़ा हैदराबाद। अपार्ट फ्रॉम बीइंग अ जनरल फिजिशियन, ही इज अ रेनाउंड एचआईवी स्पेशलिस्ट एंड चेस्ट फिजिशियन हु रिसीव्ड हिज एमबीबीएस and MD from the prestigious Osmania Medical College, Hyderabad in 1999 and 2005 respectively. He received his FHM fellowship in HIV medicine from CMC Vellore in 2009. Yeh hamara saubhagya hai ki aaj hum Dr. Ajay Kumar ke saath jud rahe hain MediCircle ke madhyam se. To namaskar sir, kaise hain aap? Fine. चलिए, आपका ज्यादा वक्त ना लेते हुए तुरंत पहुंचते हैं पहले प्रश्न की ओर। तो मेरा पहला प्रश्न है सर आपसे कि क्या एड्स और एसटीडीज एक ही चीज है, ये मतलब दोनों एक ही बात है? बेसिकली एचआईवी इज सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज, सो बट एसटीडीज के अंदर ही एचआईवी को कैटेगराइज करते हैं। यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज एक बड़ा लिस्ट है, उसमें लाइक एचआईवी के साथ साथ कई अन्य डिजीजेस है उसमें, जैसे कि हेपेटाइटिस, सिफिलिस, गोनोरिया, ऐसे बहुत बड़ा लिस्ट है उसमें। वो सब डिजीजेस को सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस कहते हैं, उसी में एचआईवी को इंक्लूड किया गया है। सो एचआईवी इज अ मोस्ट डेंजरस ऑफ ऑल द एसटीडीज बिकॉज मोस्ट ऑफ द एसटीडीज आर क्यूरेबल, लाइक दे हैव सम अदर फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट which you can take and get rid of the problem. But for HIV, the problem is you don't have a cure as of now. So you will have to take treatment for lifelong. So the difference is there. And most of the STDs, their presentation is very simple. Like for instance, if you take syphilis or gonorrhea, they come out with specific symptoms. Like they have some present with some ulcers or some nodules on the genital area. Whereas in HIV, the symptom the symptom profile is very huge. Like you can get any kind of symptoms and you cannot specify that this is specific to HIV. So STDs is a broad term where you have many diseases, whereas HIV, it can be included in STDs. All right. So, kul milakar ke bahut sari STDs mein se AIDS hota hai ek hissa. और जितना खतरनाक होता है, इस वजह से इसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं। तो सर, ये एड्स होता क्यों है? बेसिकली सेक्सुअली एचआईवी इज ट्रांसमिटेड बाय मेनी वेज। मोस्ट कॉमनली वी कम अक्रॉस पेशेंट्स हु हैव हैड एनी सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, सेक्सुअल एक्सपोजर, सो दैट इज हाउ दे कॉन्ट्रैक्ट एचआईवी। But HIV is also spread by other means, like many of them are not aware, and some educated are now being created. Lot of awareness is being created now to know how HIV is transmitted. So basically HIV is transmitted sexually most commonly. In 80% of the times, it can be either homosexual or heterosexual contact. The other less common modes of transmission are through blood transfusion or through someone taking injections which are already been used for some other persons, like they use unsterile injections for taking any form of injections. Usually I come across patients in remote areas, villages, where they don't have qualified doctors, and most of them are
treated by RMP doctors who are not qualified. So what they do is they don't sterilize the injections properly and use the same injections for many people. That is how HIV gets transmitted for many people. And unknowingly, they'll be carrying the virus, but only later on they'll come to know that they are infected. And when we ask questions, that when they come to us and ask, how did I get this HIV? And we just try to find out, are there any history of any frequent injections taken from your local RMP doctor, or have you consulted any regular physician in a hospital, proper hospital? So the answer comes like, yeah, I've had some fever sometime and I went to some RMP doctor, he gave some injection. That's how sometimes I get a clue that he might have got the infection there. And other common thing is I've seen many patients who are going for surgeries or who are getting delivered. They receive blood transfusion in an emergency basis. Like, for instance, suppose a person has a sudden accident and he has lost a lot of blood. So in an emergency, they transfuse blood in that person. And unknowingly, the person gets HIV. So it's very unfortunate that there are still many cases which are documented this way. And I have myself seen many cases who have got HIV through blood transfusion in pregnancy or during some accidents. And very rarely I see some patients getting HIV through surgeries. Like they are, again, not practice, I mean, I can say quacks. I mean, some people who claim themselves as surgeons, and they treat in a remote villages with all the instruments which are unsterile. And some people, unfortunately, they get infected through this. So these are the different ways by which HIV is transmitted. And the last one is very rare. And if a pregnant woman, usually most of the pregnant women are tested for HIV nowadays before delivery. But again, in some villages where there are not proper testing facilities available, and they come to delivery directly without knowing that they are HIV positive. And when they don't take any treatment during their pregnancy, there is high likelihood that the child can also get infected through pregnancy, through mother. And that is one rare form of HIV transmission. So I say, kai tarah se HIV transmit ho sakta hai. चलिए, ये तो हमने जान लिया कि एड्स होता कैसे, और आपने बहुत ही डिटेल में बहुत अच्छे तरीके से हमें एक्सप्लेन किया. सो डॉक्टर, मेरा अगला प्रश्न आपसे है कि एड्स को सिंड्रोम क्यों कहा जाता है? सिंड्रोम, अगर आप देखें तो सिंड्रोम इज ए ग्रुप ऑफ डिजीजेस और सिम्टम्स. सो अगर एचआईवी सिंड्रोम अगर क्यों कहते हैं, इसका ये रीजन है कि एचआईवी में you don't have one symptom or one disease, one sign. It's a mixture of so many symptoms and signs. So you cannot group it as HIV disease, because there are so many symptoms in HIV. Like, some people come with motions, diarrhea, like some people come with fever, cough, some people come with lymph node enlargement. So there are so many types of symptoms which cannot be included in a single bracket. So that's the reason why they have coined it as a syndrome. Okay, sir. So antim prashn hai ki HIV ko kaise prevent kar sakte hain? HIV basically, jaise maine second question mein kaha tha ki most of the transmission jo hote hain, jo sexually transmitted hote hain. लेकिन अवेयरनेस अभी ये प्रिवेंशन के, एचआईवी प्रिवेंशन के बारे में बहुत कम है जनरल पब्लिक को. तो इसीलिए हम ये एचआईवी प्रिवेंशन का कॉन्सेप्ट है जिसको हम प्री एक्सपोजर और पोस्ट एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस के नाम से दिया गया है. इसमें क्या होता है, अगर कोई पर्सन सेक्शुअली एक्सपोज होने वाला है या वो प्लान कर रहा है कि वो सेक्सुअल कांटेक्ट करने वाला है, तो उसको हम दवा दे के एचआईवी को प्रिवेंट कर सकते हैं. इसको हम प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस कहते हैं, जिसमें फॉर एग्जांपल ये बाहर कंट्रीज में जैसे यूएस में जो प्रोस्टिट्यूट्स होते हैं
वो सारे लोग प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस लेते हैं, यानी वो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट उनको क्योंकि बार बार होता है तो वो लोग क्या करते हैं, तो दवा लेते हैं प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस, वो ड्रग होता है पीईपी बोल के, प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस ड्रग। सो वो ड्रग से क्या होता है, उनको एचआईवी अगर किसी से मिल भी गए तो उनको एचआईवी से प्रिवेंशन मिल जाता है, यानी उन्होंने वो लोग प्रिवेंट कर सकते हैं बीमारी को। ये एक तरह का एक प्रिवेंटिव प्रिवेंशन अवेलेबल है जिस जो बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम। और दूसरी चीज क्या है, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस, यानी ऑलरेडी कोई सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हो गया है किसी को, तो अगर वो बंदा 72 आवर्स के अंदर अगर वो डॉक्टर के पास आता है, कोई एचआईवी क्वालिफाइड एचआईवी फिजिशियन के पास, अगर वो 72 आवर्स के अंदर आगे डॉक्टर से पूछता है कि मुझे कॉन्टैक्ट सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हुआ है और मेरे प्रोटेक्शन यानी कॉन्डोम यूज नहीं करा या कॉन्डोम में सेक्सुअल एक्ट के टाइम पे ब्रेक हो जाता है, तो उनको हम दवा देते हैं जो जिससे वो प्रिवेंट कर सकता है एचआईवी को। सो इसको पोस्ट एक्सपोजर कहते हैं क्योंकि ये एक्सपोजर के बाद हुआ है। तो इसमें क्या होता है, पेशेंट को दवा दिया जाता है जो कि वो एक महीने तक लेना पड़ेगा उसको। तो ये दवा लेने से क्या होता है, वो उनको एचआईवी प्रिवेंट कर सकते हैं। समझो ये दवा नहीं लिया और उनको एचआईवी ट्रांसमिट हो गया तो फिर बाद में तो लाइफ लॉन्ग दवा लेना ही है। तो अगर कोई पेशेंट लाइफ लॉन्ग दवा लेने से बेहतर ये है कि वो कुछ प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट ले ताकि वो एचआईवी से बच सके। तो ये सब प्रिवेंटिव एस्पेक्ट्स है। और सिमिलरली अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन अगर पॉजिटिव होती है, डिलीवरी के टाइम में मालूम होता है कि उनको एचआईवी पॉजिटिव है, तो उनको भी अगर दवा देते हो आप प्रेगनेंसी के टाइम में इमीडिएटली, और उनका वायरल लोड दवा के असर से अगर वायरल लोड कम हो जाता है, तो उनको प्रेगनेंसी से एचआईवी जो बेबी को ट्रांसमिट होने का चांसेस बहुत कम हो जाते हैं अगर प्रेग्नेंट वुमेन दवा लेती है तो। तो इसे भी एक प्रिवेंटिव, ये सब प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट है। और यही चीज अगर आप कोई ऐसे कपल्स होते हैं जो कि एक हस्बैंड पॉजिटिव होता है या वाइफ नेगेटिव होते हैं, या कोई हस्बैंड नेगेटिव होता है और वाइफ पॉजिटिव होता है, जिसको हम डिस्कॉर्डेंट कपल कहते हैं, तो उसमें क्या होता है, अगर ये तो आप बोल नहीं सकते कि वो मैरिड है और यू कैन नॉट आप सेक्सुअली कॉन्टेक्ट नहीं रख सकते, ये तो नहीं बोल सकते। हम उनको क्या एडवाइस देते हैं, आप कॉन्डम यूज करिए। अगर कोई इंस्टेंस में आपके कॉन्डम ब्रेक हो जाता है तो आप ये दवा ले सकते हैं, जो अनइन्फेक्टेड पार्टनर है तो वो अगर वो दवा प्री एक्सपोजर या पोस्ट एक्सपोजर ड्रग का दवा लेते हैं तो उनको एचआईवी में बहुत इंसिडेंसेस बिल्कुल कम हो जाते हैं, क्योंकि उसका एफिकेसी ऑलमोस्ट 99% है अगर आप करेक्ट टाइम में लिए तो। वाह, तो ये सब जी, तो इससे तो आपने ये बताया आज तरीका कि किस प्रकार से अगर आपको एचआईवी पॉजिटिव भी आप अगर हैं या आपको एड्स है भी, तो भी आप एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, अपने जीवन साथी के साथ जिंदगी जी सकते हैं पूरी तरीके से सुरक्षित रहते हुए, खुद के लिए भी और उसके लिए भी। तो आपने ये जो एचआईवी को प्रिवेंट करने के जो दो तरीके हमें बताए प्री एंड पोस्ट के, बहुत ही अच्छा, मतलब शारीरिक संबंध बनाने से पहले भी आप इसको प्रिवेंटेबल कोई चीज ले सकते हैं और हो जाने के बाद भी इसको रोका जा सकता है। तो ये आज हमने जरूर एक बहुत अच्छी नई चीज जानी है एड्स से जुड़ी हुई, जो हमारे दर्शकों को जरूर पसंद भी आएगी और वे आगे से इसके लिए सतर्क भी रहेंगे। जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा आज आपने हमें वक्त दिया, मेरी सर्कल के माध्यम से हमारे दर्शकों के साथ आप जुड़े। थैंक यू सो मच डॉक्टर, इट वॉज रियली अ प्लेजर हैविंग यू टुडे। थैंक यू सो मच। थैंक यू।